देहरादून में भारी बारिश से मची तबाही में अब तक 22 लोगों की मौत, 15 अब भी लापता। देहरादून, उत्तराखंड में भारी बारिश से मची तबाही के चलते एक बच्चे समेत 7 लोगों के शव बरामद किए गए हैं। इसके बाद इस घटना में मौतों का आंकड़ा बढ़कर 22 हो गया है, जबकि करीब 15 लोग अब भी लापता हैं। सहस्त्रधारा और फुलित में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और लापता लोगों की तलाश की जा रही है।